मेरे बारे में जो भी सुना होगा बुरा ही सुना होगा, लेकिन मैं इतना बुरा नहीं हूं कि मेरे बगल में खड़े होने से कोई बदनाम हो जाए। लेकिन ये पैसा कमबख्त ऐसी चीज है जो टेंशन देती है। अब गांधी जी को ही ले लो, पूरी जिंदगी अहिंसा अहिंसा के पीछे भागते रहे और हमने उनकी फोटो ऐसी चीज पर छाप दी जो हिंसा की सबसे बड़ी जड़, पैसा। तीतर के दो आगे थी।